अच्छा पिछला पूरा हफ्ता मैंने ज़ाया कर दिया कि जो वीडियो मैं ट्विटर पे अपलोड करता उसकी साउंड की जो क्वालिटी होती थी वो बैड होती थी। तो लिहाजा अल्हम्दुलिल्लाह एक तरीका मैंने फिगर आउट किया हुआ है जो आपके साथ शेयर करूँगा ताकि कम से कम आप लोग का टाइम मैं बचा सकूँ। तो उसका तरीका ये है कि आप सबसे पहले जो है प्ले स्टोर पर, वहाँ से आपको मिलेगा विवा वीडियो का जो ऐप है, एक वीडियो एडिटर है, ये विवा वीडियो, ये आप डाउनलोड कीजिए क्योंकि मैंने पहले से डाउनलोड किया हुआ था, ये अपडेट आए हुए हैं। तो इसकी जगह पे आप इंस्टॉल पे क्लिक कीजिएगा, इसको डाउनलोड कर दें। जी दोस्तों, ये डाउनलोड हो गया, अभी इंस्टॉल होगा, ये इंस्टॉल हो रहा है, हाँ हो गया। और ये ओपन पे क्लिक कीजिए। यहाँ पर ये एडिट पे क्लिक कीजिए जी। अब एडिट पे क्लिक करके यहाँ पर आप अपनी गैलरी में आ जाएंगे। यहाँ से जो वीडियो अपने ट्विटर पे अपलोड करनी होती है वो वहाँ से सिलेक्ट करें। बेशक 2.5 मिनट की हो, कोई मसला नहीं, 2.5-3 मिनट तक वीडियो गारंटी दी जाएगी इंशाल्लाह, और बेहतरीन साउंड क्वालिटी के साथ। ये वीडियो मैं डाउनलोड सेलेक्ट करो, ये मैं एड पे यहाँ पर क्लिक करूँ, एक वीडियो में डाल रहा हूँ और ये नेक्स्ट पे मैंने क्लिक कर दिया क्योंकि मैंने कोई एक्शन नहीं करना इस वीडियो को, कोई यहाँ पर चढ़ नहीं करना इसके साथ। ये वीडियो अच्छा, ये वीडियो चूँकि यहाँ पर आया हुआ है, यहाँ पर हम इसके साथ कोई एडिट कोई नहीं करते, एक्शन नहीं करते, स्प्लाइट नहीं करते, तो ये हम डायरेक्ट शेयर करते हैं। शेयर के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया, यहाँ पर आ गया, मैं ट्विटर को सिलेक्ट कर रहा हूँ, ये ट्विटर पे मैंने शेयर कर दिया। अब इस क्वालिटी में इसे 120 दे रहा हूँ, बेहतरीन क्वालिटी है ये। एक्सपोर्ट की स्पीड चेक कीजिएगा ज़रा। ये वीडियो हमारे ट्विटर के लिए तैयार हो रहा है, ये वीडियो ट्विटर के तैयार हो गया। मैं अब यहाँ पर हेडिंग दे रहा हूँ, जैसे कि टेस्टिंग, और ये मैंने अपलोड कर दी। वीडियो अभी ट्विटर पे अपलोड हो रहा है आराम आराम से। ये अपलोड हो रहा है ट्विटर, ये आप नीचे देख सकते हैं, ये आप नीचे देख सकते हैं सेंडिंग ट्वीट, ये ट्वीट सेंड हो रहा है हमारा। ये टेस्टिंग ऊपर देखो, ये वीडियो का नाम है। आप इसको मेरे ट्विटर अकाउंट पे चेक कर सकते हैं, पाकवर्दी मेरा ट्विटर अकाउंट है, आप उस पर चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, हमारा वीडियो बेहतरीन साउंड क्वालिटी के साथ अपलोड हो चुका है ट्विटर पे, आप ट्राई कीजिए, इंशाल्लाह ज़रूर फ़ायदा देगा। तो आखिर में एक रिक्वेस्ट है कि आप मुझे पाकवर्दी के नाम से ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं, और पाकवर्दी के नाम से मुझे यूट्यूब पर इस तरह बेहतरीन वीडियो के लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं। सपोर्ट के लिए बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।